हेलो फ्रेंड्स, मैं ज़ीशान और आप देख रहे हैं NoisTech। नॉइस बट पॉप्स को मैं ऑलमोस्ट 1 मंथ से यूज़ कर रहा हूँ। काफ़ी अच्छा मेरा एक्सपीरियंस रहा इसको यूज़ करते हुए, तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर किया जाए इसका एक लॉन्ग टर्म रिव्यू कि 1 मंथ बाद ये कितने अच्छे हैं, कितने वर्थ है और इसको आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। पूरी कंप्लीट डिटेल ये वीडियो होने वाली है। आप पूरी कंप्लीट वीडियो देखिए, लास्ट में बहुत ज़्यादा अच्छे शॉकिंग रिजल्ट आपको देखने को मिलने वाले हैं और आप जज कर सकते हो कि आपको अभी के टाइम में कौन से TWS आते हैं इस रेंज के हिसाब से जो आपको लेना चाहिए। आप बिल्कुल जज कर सकते हो। और ये बड्स पॉप का हमने कंप्लीट एक रिव्यू भी किया है, उसके अलावा इसका काफ़ी कंपैरिजन भी किया है। सारी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी या आई कार्ड्स में मिल जाएंगे, वहाँ से भी इसे चेकआउट भी कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं इसका लॉन्ग टर्म रिव्यू। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके बिल्ट इन डिज़ाइन की। तो यार यहाँ पे जो केस मिलता है हमको बिल्ट इन डिज़ाइन की बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है, मतलब पूरा ग्लॉसी फिनिश में हमको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे पीछे बटन मिल जाती है, उसका जो फिनिश है बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात अगर मैं आपको बताऊँ कि 1 महीने से मैं कंटिन्यू इसको यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन इसके ऊपर एक सिंगल स्क्रैच भी मुझे नहीं दिख रही है। बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त मेरे को इसकी बिल्ड क्वालिटी लगी। इवन नीचे भी इसके आपको कोई स्क्रैचेस वगैरह नहीं मिलते। मान लो होता है कि इसको रखने में काफ़ी कुछ स्क्रैच वगैरह आ जाती है, बट इसमें मुझे एक सिंगल स्क्रैच भी नहीं मिलता। तो मैं बोल सकता हूँ इसकी जो बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। बिल्ड भी इसका बहुत ही अच्छा है, काफ़ी फिनिश से इसको बनाया गया है और काफ़ी अच्छे मुझे लगे। ये कॉम्पैक्ट डिज़ाइन भी है, इजीली पॉकेटेबल है, आप कहीं पे भी इसे लेके जा सकते हो। बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्ट डिज़ाइन में आते हैं। बात करें अगर बड्स के बिल्ट इन डिज़ाइन की, तो यार यहाँ पे ये भी हमको कम्प्लीटली प्लास्टिक मिल जाता है, लेकिन जो प्लास्टिक यहाँ पे पूरा बिल्कुल ग्लॉसी में हमको देखने को मिलता है और इसके ऊपर भी कोई भी एक भी स्क्रैचेस हमको देखने को नहीं मिलती है। बस यहाँ पे थोड़ा सा जो पार्ट है ये थोड़ा सा मैट में हमको मिल जाता है, तो यहाँ पे आपको स्वेटिंग वगैरह के थोड़े दाग धब्बे आ जाते हैं, लेकिन ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। उससे दिखने में बड़े अच्छे लगते हैं और बहुत छोटा सा कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है, काफ़ी अच्छे लगते हैं। मतलब कान में लगाओ तो ऐसा लगता भी नहीं कि आपने कोई बहुत बड़ी चीज़ लगाई है और बहुत अच्छे देखने को मिलते हैं। और इसको यूज़ करते टाइम पे इसके टच कंट्रोल्स की फंक्शनलिटी भी काफ़ी अच्छी है, कोई एक्सटेंडल टच वगैरह यहाँ पे मुझे देखने को नहीं मिला है। बात करें इनके कंफर्ट की, तो यार कंफर्ट में ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। मतलब मैंने इसे इस तरह से काफ़ी 5 से 6 घंटे कंटिन्यू यूज़ किए। ड्राइविंग में यूज़ किया, मैंने कोई फंक्शन वगैरह में गया तब यूज़ किया, मैंने यहाँ पे अपने ऑफिस में यूज़ किया इसे, तो मुझे कोई भी ऐसा पेन देखने को नहीं मिला है और मैं काफ़ी देर तक यूज़ मैंने इसके साथ किया है कि इसके जो टिप्स है वो मैंने सबसे छोटे वाले लगा दी, क्योंकि मेरे कान में छोटा साइज़ अच्छे से बैठ जाता है इस वजह से। तो कंटिन्यू मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम यहाँ पे यूज़ करने में तो ऐसा मिली नहीं है, ना ही कोई पेन देखने को मिला है। एक चीज़ मुझे देखने को मिली है, मैं इसे यूज़ कर रहा था, लंच कर रहा था मैं, तो जब खा रहा था मैं खाना, तो कुछ म्यूज़िक वगैरह भी सुन रहा था। कंटिन्यू यूज़ के बाद ऐसा हुआ कि थोड़ी देर के बाद ये एक गिरा, फिर ये गिरा। तो बोल सकते हैं कि अगर आप डिनर कर रहे हो या लंच कर रहे हो तो मत करो ऐसा, ये वो टाइम पे गिर जाते हैं। बाकी टाइम पे बहुत अच्छे से रहते हैं, बात वगैरह आप कर रहे हो किसी तो कोई दिक्कत नहीं जाते। मतलब कंटिन्यू खाना वगैरह हम खाते तो उससे थोड़े से ढीले हो गए थे ये और गिर गए थे, लेकिन गिरने के बाद भी यार इसके ऊपर कोई स्क्रैचेस वगैरह नहीं आया। मतलब नीचे भी काफ़ी बार गिरे मेरे से, तो और मतलब धूल मिट्टी में भी गिर गए, लेकिन बिल्कुल भी इसके ऊपर कोई डैमेज वगैरह नहीं आया। तो मैं बोल सकता हूँ बिल्ड डिज़ाइन भी इसकी काफ़ी अच्छी लगी मुझे। बात करें अगर कनेक्टिविटी की, तो इसका कनेक्शन बहुत ज़्यादा फास्ट है। बस इस तरह से आपको खोलना होता है और ये कनेक्ट हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा फास्ट है। ब्लूटूथ 5.0 मिल जाता है हमको इसके अंदर और 10 मीटर की रेंज तक ये चलते हैं। मैंने इसे यूज़ किया है म्यूज़िक सुनते टाइम पे, कॉलिंग के टाइम पे। मान लो मेरा फ़ोन अगर दूर भी रखा है, मैं एक रूम से दूसरे रूम जा रहा हूँ, तो उसमें मुझे ऐसा कोई कनेक्शन ब्रेक वगैरह देखने को नहीं मिला है या फिर कोई लैग, इस तरह से ऐसा कुछ भी नहीं मिला है। मतलब जनरली कुछ TWS में ऐसा होता है कि अगर आप एक रूम से दूसरे रूम जा रहे हो, थोड़ी सी दूर पे चले जा रहे हो, तो थोड़ा बहुत ब्रेक वगैरह देखने को मिल जाता है, कुछ म्यूज़िक कटती है, कुछ आवाज़ ठीक से नहीं आती। तो वो प्रॉब्लम मुझे ऐसा जिसमें नहीं मिला। मैं हॉल में इसे रख के, मेरे फ़ोन को रख के, मैं इसको कान में लगा के अपने किचन में गया हूँ, मैं दूसरे रूम में गया हूँ और मुझे यहाँ पे ऐसी कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली। और ये हमको मिल जाते हैं हाइपर सिंक टेक्नोलॉजी के साथ। मतलब मान लीजिए अगर आप 10 मीटर की रेंज से दूर चले जाते हैं तो ये डिस्कनेक्ट तो हो जाते हैं, लेकिन जैसे आप 10 मीटर में आते हो तो तुरंत फट से फिर से कनेक्ट हो जाते हो, तो ज़्यादा कोई इशू भी नहीं जाता है कनेक्शन में। नहीं तो जनरली कुछ TWS में ऐसा होता है कि अगर एक बार आप डिस्कनेक्ट हो गए तो दूसरे कनेक्शन में दिक्कत जाती है, आपको बंद करके चालू करना पड़ता है, केस के अंदर डाल के निकालना पड़ता है, ये इशूज़ होते हैं। लेकिन एज सच ये सारे इशू मुझे इसके अंदर देखने को नहीं मिले। तो फ्रेंड्स बात करते हैं साउंड क्वालिटी की, तो यार इसका साउंड क्वालिटी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। मतलब इसके अंदर हमको मिल जाते हैं 6 mm के ड्राइवर, लेकिन 6 mm के ड्राइवर यार बहुत ज़्यादा लाउड है। मतलब इतना गजब साउंड है इसका। जब मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था इसको यूज़ किए हुए, जब ये प्रोडक्ट आया था, मैं इसे जनरली बस निकाल के अनबॉक्सिंग वगैरह कर रहा था और जैसे कनेक्ट किया मैंने इसका साउंड सुना तो बहुत ज़्यादा लाउड लगे मुझे, काफ़ी अच्छा लगा। लाउडनेस इसकी चुभती नहीं है, बेस वगैरह भी काफ़ी अच्छा है और जो ट्रेबल्स वगैरह वो भी काफ़ी अच्छे से मेंटेन किए गए, बहुत क्लियर साउंड अच्छा लगा मुझे। बात करें अगर टच कंट्रोल की, तो यार हमको ये फुल्ली टच कंट्रोल में मिल जाते हैं। तो कंटिन्यू यूसेज के बाद मैंने देखा है कि इसके टच कंट्रोल में मुझे ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं मिली, कोई एक्सीडेंटल टच नहीं था। कभी कभी ऐसा हो जाता है कि जोर से अगर हवा चले तो कुछ टैप वगैरह हो जाता है। कुछ TWS में मैंने देखा अगर हम रनिंग कर रहे हैं या जॉगिंग वगैरह कर रहे हैं तो उसमें कभी कभी एक्सीडेंटल टच हो जाता है, या अगर मान लो गलती से हाथ लग गया तो हो जाता है। लेकिन ऐसे कोई प्रॉब्लम मैंने इसके अंदर नहीं देखा। बाकी इसके अंदर टच कंट्रोल्स बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिव, काफ़ी अच्छे लगे मुझे। तो अब बात करते हैं इसके माइक की, तो इसके माइक क्वालिटी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त लगा मुझे। क्वाड माइक के साथ हमको मिल जाते हैं। क्वाड माइक बोले तो होता ही है कि इसके अंदर हमको 2 माइक ये साइड में मिल जाते हैं, मतलब एक माइक सबसे नीचे और एक माइक टॉप साइड में,
2 इसमें हो जाए और 2 इसमें, तो इस तरह से क्वाड माइक हो जाता है। और माइक क्वालिटी इसकी काफ़ी अच्छी है, मतलब मैंने इसे कॉलिंग के लिए यूज़ किया है, मैंने इसे जूम मीटिंग में यूज़ किया, मैंने इसे स्काइप मीटिंग में यूज़ किया और सब जगह पे मेरा रिस्पांस काफ़ी अच्छा था। मतलब जिससे मैं बात कर रहा हूँ उसको मेरी साउंड क्वालिटी बहुत अच्छे से जा रही थी, मतलब माइक क्वालिटी काफ़ी अच्छे से जा रही थी और कोई ऐसा लैग नहीं मुझे मिला और ना ही ऐसा हुआ कि कभी ब्रेक हो रहा है। बहुत ही अच्छा मुझे इसका एक्सपीरियंस रहा माइक क्वालिटी को लेके। बस प्रॉब्लम यहाँ जाती है जब आप ड्राइव करते हो, तो ड्राइविंग के टाइम पे आप इसे यूज़ नहीं कर सकते। जब हवा वगैरह चलती है तो सुन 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 इस तरह से कुछ आवाज़ आना शुरू हो जाती है, जो कि मेरे साथ एक्सपीरियंस हुआ है। तो अगर आप ड्राइविंग के टाइम पे यूज़ कर रहे हो, बाइक वगैरह ड्राइव करते टाइम पे, तो आपको बाइक खड़ी करके यूज़ करना पड़ता है, मतलब बात करना पड़ता है, तो आपकी तब बात हो जाती है। तो ड्राइविंग के लिए प्रेफर्ड नहीं है। यार बात करें अगर इसकी बैटरी की, तो यार ये केस के अंदर हमको मिल जाती है 600 mAh की बैटरी, जो कि वाकई में बहुत ज़्यादा है। और मैंने जहाँ तक देखा है, मेरे जो एक्सपीरियंस में आया है अब तक के पहले मेरे TWS है जिसके अंदर 600 mAh की बैटरी मुझे देखने को मिली है, जो कि बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त लगी मुझे। और 2 आवर्स में ये कम्प्लीटली चार्ज हो जाती है। USB Type-C पोर्ट के साथ हमको मिल जाते हैं। और अगर आपका फ़ोन अगर USB-C टाइप है तो आपको कोई एक्स्ट्रा चार्जर कैरी नहीं करना पड़ता है। इसका जो ओरिजिनल चार्जर, जो डेटा केबल हमारे पास आया था इसके साथ, वो मैंने अभी तक इसे नहीं निकाला, क्योंकि मेरे पास भी C टाइप वाला फ़ोन है। तो एक ही डेटा केबल से मैं इसे चार्ज करता हूँ और ये बहुत ईजिली चार्ज हो जाता है। तो मतलब आपको कोई एक्स्ट्रा का डेटा केबल भी कैरी नहीं करना पड़ता है, जो बहुत अच्छी बात है। बात करें अगर बड्स की बैटरी की, तो ये मिल जाते हैं हमको 60 mAh की बैटरी के साथ, जो कि वाकई में बहुत ज़्यादा होते हैं 60 mAh की बैटरी। और ये भी कंप्लीट चार्ज होने में ले लेते हैं तकरीबन 2 आवर्स। और मैंने इसे अलग अलग तरह से टेस्ट किया है। मैंने इसे कंटिन्यू कॉलिंग पे यूज़ किया है, तो कंटिन्यू कॉलिंग में 3 से 4 दिन मेरे निकल गए थे सिर्फ कॉलिंग के ऊपर। उसके अंदर मैंने कोई म्यूज़िक नहीं सुना, ना ही कोई मैंने मूवी देखा, ना ही कोई गेम खेला। सिर्फ कॉलिंग के लिए मैं अगर इसे यूज़ कर रहा तो 3 से 4 दिन ये निकल गए थे। मतलब मैं कॉलिंग वगैरह करता था, इसे निकाल के रखता था इसके अंदर, तो पूरा कंप्लीट मिला के मैं बोल सकता हूँ कि आपको सिर्फ कॉलिंग के लिए 3 से 4 दिन निकाल देते बहुत ही ज़्यादा ईजिली। और अगर आप इसमें म्यूज़िक भी सुन रहे हो, कॉलिंग भी कर रहे हो, गेमिंग भी खेल रहे हो, तो ये 1 से 2 दिन हार्डली चल जाते हैं। काफ़ी अच्छे से आपका पूरा दिन ईजिली निकल जाता है। और फिर भी थोड़ी बहुत बैटरी आपके केस में बची हुई आपको मिल जाएंगी। बात करें अगर IP रेटिंग की, तो यहाँ पे IP रेटिंग हमको मिल जाता है X4, जो कि इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, नॉर्मल है, फिर लेकिन फिर भी चल जाता है। मान लीजिए अगर आप धीमी हल्की फुल्की बारिश में अगर इसे लेके जाते हो तो चल जाता है, कोई इशू नहीं जाता। ज़्यादा अगर भीग गए तो ख़राब हो सकते हैं। उसके साथ साथ डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंट प्रूफ हमको मिल जाता है। तो नॉर्मल तो ये सारी चीज़ें झेल लेते हैं। ज़्यादा अगर इंटेंस बहुत ज़्यादा भारी बारिश में अगर आप इसे लेके गए या स्विमिंग पूल वगैरह में लेके कूद गए तो ख़राब हो जाएंगे, ऐसा कभी मत करना। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं मोनोपॉड फीचर की, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। मोनोपॉड फीचर जनरली होता ही है कि मान लीजिए ये जो जैसे मैं दोनों यूज़ कर रहा हूँ, मुझे दोनों यूज़ नहीं करना है, मुझे एट ए टाइम सिंगल सिर्फ राइट वाला यूज़ करना है। तो मैं लेफ़्ट वाले को इसके केस के अंदर डाल के कुछ इस तरह से रख सकता हूँ और ये कनेक्टेड है, चल रहे सीमलेसली, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही, कोई लैग नहीं है मुझे, कोई मतलब कोई ब्रेक नहीं है, कुछ भी नहीं, बहुत ही अच्छे से चल जाते हैं। मतलब मास्टर स्लेव कॉन्सेप्ट नहीं होता है। जनरली कुछ TWS ऐसे आते हैं जिसके अंदर मास्टर स्लेव कॉन्सेप्ट हमको मिल जाता है। तो उसके अंदर ऐसा होता है, अगर आप राइट वाले को अगर कनेक्ट कर रहे हो, राइट वाला अगर मास्टर है तो लेफ्ट वाला भी आपको यूज़ करना पड़ेगा। मतलब चलते नहीं है, कोई एक आप यूज़ नहीं कर सकते। और अगर मान लीजिए मुझे राइट वाला यूज़ नहीं करना है, तो मैं कुछ इस तरह से लेफ्ट वाला निकालूंगा, इसे यूज़ करूँगा, राइट वाला निकाल दूंगा, इसे यहाँ डाल दूंगा और ये फिर भी लेफ्ट वाले चल रहे हैं, कोई इशू। मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है, मैं राइट वाला प्रेफर करता हूँ जनरली। मतलब मेरा एक कान खुला होता है और मैं एक राइट में यूज़ करता हूँ, तो काफ़ी अच्छे से चले, कुछ भी मुझे इसमें प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली है। मोनोपॉड फीचर बहुत ही अच्छा इसका वर्क करता है। बात करते हैं इसके स्पेशल फीचर्स की, तो स्पेशल फीचर्स 2 मिल जाते हैं। सबसे पहला है ट्रांसपेरेंसी मोड, जो कि बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। मैंने दूसरे भी TWS का ट्रांसपेरेंट मोड यूज़ किया था, जो इतना अच्छा नहीं था। मान लीजिए कभी कभी ऐसा होता है कि आप ट्रांसपेरेंट मोड में इसे यूज़ कर रहे हो, इसे नहीं, दूसरे TWS को, ये बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो होता ये है कि जब ट्रांसपेरेंट मोड यूज़ कर रहे हो, कोई नोटिफिकेशन आता है तो ट्रांसपेरेंट मोड ऑफ होता है, न कोई नोटिफिकेशन की म्यूजिक सुनाता है, टुटुक पुपुप कुछ इस तरह से, और फिर बाद में ट्रांसपेरेंट मोड फिर से ऑन हो जाता है। वो बात बहुत ज़्यादा बुरी लगती है मुझे, लेकिन इसका ट्रांसपेरेंट मोड बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। मान लीजिए अगर आप इसे ट्रांसपेरेंट मोड में यूज़ कर रहे हो, तो जो भी नोटिफिकेशन वगैरह आते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा धीमी आवाज़ में सुने आते हैं। मान लीजिए अगर आप कोई म्यूजिक वगैरह सुन रहे हो तो म्यूजिक बहुत ज़्यादा स्लो साउंड में आपको सुने आती है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। आपको बाहर की आवाज़ भी सुनी आ रही है और आपकी म्यूजिक भी चल रही है। बहुत ही अच्छा इसका ट्रांसपेरेंट मोड लगा मुझे। बस एक चीज़ मुझे इसके अंदर एक्सपीरियंस करने को मिली है। मान लीजिए मेरे कान में लगे हुए और मुझे कोई कॉल आ जाता है जिसे मैं अटेंड नहीं करता हूँ या कट कर देता हूँ या बात कर लेता हूँ, तो जैसे ही कॉल कट होता है, बात हो जाती है, तो उसके बाद मैंने देखा कि ट्रांसपेरेंट मोड में ऑटोमेटिकली चले जाते हैं। अब मुझे ये पता नहीं कि ये कोई ग्लिच है, बग है, क्या नहीं, ये स्पेशल फीचर है। तो बस मुझे इस चीज़ का एक एक्सपीरियंस है, बाकी तो कोई मुझे प्रॉब्लम नहीं है इसके अंदर, बाकी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त चले मेरे कान। तो ये इन ईयर डिटेक्शन फीचर भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा और बहुत ही अच्छे से वर्क कर रहा है। फ्रेंड्स फाइनली बात करते हैं इसके प्राइस की। तो जब ये लॉन्च हुए थे तभी हमको आते थे 3000 रुपीज़ में, लेकिन अभी हो गए 3500 रुपीज़ में। तो क्या 3500 रुपीज़ में नॉइस
पॉप आपको लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। यार जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है उस हिसाब से तो ये बहुत ज़्यादा बेस्ट है। साउंड क्वालिटी ज़बरदस्त है, माइक क्वालिटी ज़बरदस्त है, तो ऑल ओवर मैं बोल सकता हूँ कि समय बेस्ट है। और हाँ, गेमिंग में भी हमको बहुत कम लेटेंसी मिलती है, 70 to 80 की कुछ मिली सेकेंड की लेटेंसी हमको मिलती है, तो हर जगह मुझे काफ़ी बेस्ट लगे। इसे हमने काफ़ी TWS से कंपेयर भी किया है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी या आपको आई कार्ड में मिल जाएंगी, आप वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। हर एंगल में बहुत बेस्ट निकले। और मेरा सजेशन पर्सनली आपको ये रहेगा कि अगर आपको 3500 की रेंज में अगर आपको कोई TWS चाहिए तो आप बिल्कुल नॉइस बड्स पॉप के लिए जा सकते हो। इसकी भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, फाइनली ये था लॉन्ग टर्म रिव्यू नॉइस बड्स पॉप का। काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा। आई थिंक आपको वीडियो पसंद आई होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह से की वीडियोज़ मैं लाते रहता हूँ। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।